क्या सुनाने वाले हो आप लोग? हुआ सवेरा चिड़िया बोली। चलो सुनाओ। हुआ सवेरा चिड़िया बोली, सब बच्चों ने आंखें तेज बोलो खोली। दीपेंद्र। बच्चे बच्चे मंजन करते, मंजन कर कर कुल्ला करते, कुल्ला करके मुंह को धोते, मुंह को धो करके रोज नहाते, रोज नहा कर खाना खाते, खाना खाकर पढ़ने जाते। वेरी गुड, क्लैप करो दोनों के लिए भाई, बहुत ही अच्छा सुनाया।